नमस्कार। आज हम लोग एक ऐसा प्राणायाम जानेंगे जो लोगों को रात में सोते समय खर्राटे आते हैं और जिसको थायराइड की प्रॉब्लम है, यानी गले से जितनी संबंधित परेशानियां हैं उसको करते हैं। तो उसका नाम है उज्जाई। तो करते हैं हम लोग उज्जाई प्राणायाम। तो उसको हम गले को फोर्स से, जैसे सांस तो नाक से ही लेंगे लेकिन गले में फोर्स से लेंगे। जैसे देखिए, लेंगे लंबी लेकिन गले से फोर्स से। कुछ लोग ऐसे भी करते हैं, जो पूरा ना कर पाए वो ऐसे करें। और शुरू में खांसी आएगी, देर न समझिए गलत हो रहा है। अगर खांसी आ रही है समझिए सही हो रहा है, फिर धीरे धीरे सही हो जाता है। आपको फिर प्रैक्टिस हो जाएगी करने की। तो पूरी सांस लेके फिर हम थोड़ी देर रुकते हैं, फिर दाहिने अंगूठे से दाहिना सर दबा के बाईं सांस छोड़ते हैं। तो जो ठीक ठाक हैं उनको 3 बार, 5 बार, 9 बार ऐसे ही कर सकते हैं। जिसको थायराइड ठीक करना है या जिसको खर्राटे ठीक करना है उसको 21 बार करना चाहिए। अगर एक बार नहीं कर पा रहा तो 2-3 बार करें, लेकिन करना। और जो स्वस्थ हैं वो 3 बार भी कर लेंगे। जैसे और प्राणायाम किए 3 बार कर लिए, 5 बार कर लिए, जितना 11 बार कर लिए, नुकसान नहीं करेगा। लेकिन बहुत ज़्यादा नुकसान, गला फटने की भी डर रखे तो बहुत ज़्यादा नहीं करना है। तो अब देखिए विधि। किसी भी आसन में बैठे रहेंगे, रीढ़ की हड्डी सीधी रहेगी, गर्दन सीधी। कुछ सेकंड रुकेंगे, मान लीजिए 10 सेकंड। फिर दोबारा करते हैं। अब लार निकलते हुए, पूरा लार निकलते हुए गले को सला लें। इसीलिए पूरा वीडियो देखना चाहिए कि कुछ छूटे न। और जिसको अच्छा लगे लाइक करें, कमेंट करें, और उससे भी अच्छा लगा तो शेयर करें, दूसरों को भी भेजें, दूसरों को भी इसका लाभ। अपना स्वस्थ रखना। तो आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।